बेसिकली स्टोरेज बॉक्स है। और फर्दर अगर आगे चलूँ तो इसमें ट्यूबलेस टायर हमने इंस्टॉल किए हैं, नीचे परसेंटेज के साथ बैटरी सेल आ रहा है, ये स्पीड आ रही है आपकी, ये मोड शो हो रहा है और ये किलोमीटर आपके जो जितने आप रन करेंगे वो आपका माइलेज यहाँ पे दिखाएगा। ये आपको 95 किलोमीटर देती है, 90 किलोमीटर आपको कवरेज देती है। 100 किलोमीटर आपको देती है वन फुल चार्ज पे। सही है। मैं ड्राइव मोड पे किया और बाइक चलना शुरू हो गई।